मामी ओडिया बोहू मामी तरफ आपण मानक मो चैनल स्वागत करुच्ची। आज प्रश्न आपण मानक पई रखिची छोट प्रश्नटी तार तले 4टी संभाव्य उत्तर देइची। सेति मध्य केउटी ठीक आपण कमेंट माध्यम रे मते जणाई परिबे। गत प्रश्नर उत्तर थिला धुआं। तो मोर जने सब्सक्राइबर वर्षार रोसई ए प्रश्नर ठीक उत्तर देइछंती तांकु मो तरफ धन्यवाद। आज जनक जन्मदिन तो तांकु जन्मदिन शुभेच्छा प्रथमे जणाइदेवा। आपण तांको फोटोटी को प्रथमे देखि नियंतु। ये थिले राजा। तो आंकु स्नेहरे अमन और मंटू बोली समस्ते डाकती। मो तरफ मंटू को जन्मदिन अनेक अनेक शुभेच्छा सह अभिनंदन। भगवान तुमर चलापथ सहित भविष्य मत उज्जवल कर। चलतु आज भिडियोटी स्टार्ट करनबा। आज भिडियोटी मोर आशा जे आपण हेल्पफुल रहिबो। जदि आपण को भिडियोटी आज भल लागिबो लाइक कमेंट शेयर कर देबे। जदि भिडियो रे केही भी नुआ अछंती तांको मो भिडियोटी भल लागुची प्लीज सब्सक्राइब कर देबे। आज भिडियोटी विशेषतः माँ मानक पई बहुत जरूरी अटे। कारण पिला मानकु जेतेबेले ठंडा खास नाकरू पानी बहिबा सहित छाती रे कफ जमा हवा ए सब लक्षण देई थाए माँ मानक चिंता बढ़ी जाय थाए। चिंता करिवार किछि भी कारण नाही। आमे घर उपचार द्वारा मध्य ए सब ठीक करि परिबा। जदि आ सहित फीवर आसुची तबे आपण डाक्टर को परामर्श नियंतु। नचेत फीवर आसुनी आपण घर उपचार द्वारा ए सब को ठीक करंतु। तो मु आपण मानक पई घर उपचार नै आसीची जहा आपण मानकु ए वीडियो रे मु देखेबी ओ किपरि लगेबे ओ किपरि प्रस्तुत करि परिबे मु आपण मानकु जणाइबी मध्य। प्रथमे गैस को ऑन करि नेउची। सेथिरे बड़ स्टील बाउलुटी रखि देइची। गैस रा फ्लेम मीडियम रे रखिची। मु गोटे सप्ताह पई जेहेतु बनाउची ए गिनारे मु गोटे कप सोरिष तेल नेइची। सेथि पई सोरिष तेल टिके हल्का गरम हो आसला समय रे 8-9 कोला रसुण मु एथरे ऐड करि नेइची। ए तेल केवल छुआ माने नुहंती बड़ माने भी ए तेल को लगेई परिबे। ए तेल को आपण मासे पर्यंत स्टोर करिकि मध्य घरे रखि परिबे। नचेत रेगुलर बनै परिबे। हल्का गरम थिला बेले आपण ए तेल को मालिश करिवे तो भल रिजल्ट दबो। एबे रसुण देखंतु हल्का ब्राउन कलर हे आसिलानी। एबे एई समय रे मु जुआणी गोटे चम्मच ऐड करि नेउची आ मेथी गोटे चम्मच ए तेल रे ऐड करि नेउची। ए सब को चम्मच सहायता रे भलो भाबरे मिसई दउची। मु टिके टिके चम्मच सहायता रे चलै नेउची और चेक करूची जे रसुण पूरा गोल्डन कलर हेलानी कि नहीं। एबे रसुण देखंतु पूरा गोल्डन कलर हे गेलानी। तो मु गैस को बंद करि नेउची और तेल को ठंडा हेबा को दउची। एबे तेल ठंडा हे सालानी। तो मु गोटे टिफिन नेइची स्टील रो सेथर को छाणी देउची। आपण घरे एई भली भाबरे करिवे। आपण घरे केमिति तेल प्रस्तुति करिवे आपण एबे जानि नेले। आपण केउ को जागा रे लगेबे जानि नियंतु। आपण बेक जो टॉन्सिल जागा बेक पछपट पिठी हाथ पापुली हाथ नख हमर जो गोड़ आंगुठी गोड़ नख बा पाद नख ता सहित तळी पाद ए सब जागा रे भल भाबरे मालिश करनेबे। तापर आपण पिला मानकु किछि समय पई सोइबा को देबे। ब्लैंकेट घोड़े देबे ता द्वारा तांकु गरम लागिवो ओ छाती रे जो कफडा जमा होई रहिथिबो से गुडी को तरळिबा को आरंभ हबो ओ पिला मानकर झाडा गोटे बाहरी पड़िबो। आपण विशेष ध्यान देबे जेतळे तेल मालिश करूछंती तापर आपण बाहर को छुआ को नियंतु नाही। किबा सोइला समय रे आपण फैन को बंद रखिबे। बिल्कुल भी ठंडा पवन तांकु बाजिबा को देबेनी। आपण घरे ए तेल को प्रस्तुत करंतु। घर उपचार को समय लागि थाए रिजल्ट दपाई। तो आपण व्यस्त हेबेनी। 2-3 दिन रेगुलर मालिश करिवे पिला मानकु। ता द्वारा देखि आपण ही निजे जानि परिबे आर उपकारिता कोन। आपण मानक पिला मानकु निश्चिंत ठंडा खास कफरु आराम देबो। तो पुणी देखा हेबी आउ एक नुआ हेल्पफुल वीडियो सहित। रहुची नमस्कार।